अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं विंटर स्पेशल हॉट एंड सॉर सूप। तो ये वो सूप है जिसको हम पीने के लिए रेस्टोरेंट जाते हैं और जहाँ पर ये हमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है। तो क्यों ना आज हम ये सूप घर पर ट्राई करें, जिसमें इतना ज़्यादा खर्चा भी नहीं आएगा और आप पूरे विंटर जो है ये सूप बनाकर घर में सर्दियों को इंजॉय कर सकते हैं। तो चलते हैं अब नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले जो इनमें वेजिटेबल्स ऐड होंगी तो उनको मैंने यहाँ पर कट कर लिया है, बारीक बारीक इनको कट कर लेना है। तो सबसे पहले जो है वो गाजर है, तो गाजर जो है वो क्यूब्स की शेप में मैंने इसको बारीक कट कर लिया है। मटर जो है उनको भी पील ऑफ कर लिया है। तो उसके बाद है हमारी जो मज़ेदार सी चीज़ है वो है शिमला मिर्च, इसको भी इस शेप में बारीक बारीक कट कर लेना है। तो उसके बाद जो है यहाँ पर जो इसके अंदर ऐड होंगी वो है लहसुन और जो प्याज, जो ग्रीन लहसुन और प्याज होता है उसको भी लाजमी कट कर देना है। इसकी जो खुशबू होती है बहुत ही मज़ेदार सी आती है सूप में। तो इसी तरह इनको भी बारीक बारीक सा हमने कट कर लेना है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है बंद गोभी। तो बंद गोभी को भी इसी तरह बारीक सा जो है हमने कट करके रख देना है। तो यहाँ पर जो है मैं सूप में मटर को भी लाज़मी ऐड करने लगी हूँ, क्योंकि मटर जो है मुझे सूप में बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो आपकी मर्ज़ी, आप मटर ऐड करें या ना करें। तो इसके बाद क्या करना है कि चिकन को लेके उसको बॉयल करना है। उसके अंदर हमने ऐड कर देना है थोड़ा-सा लहसुन और अदरक, ताकि जो चिकन के अंदर से जो स्मेल वग़ैरह होती है वो ख़त्म हो जाए। तो इसे चिकन को बॉयल करने के लिए रख देंगे। उसके बाद क्या करना है कि एक बर्तन में हमने ऑयल लेना है और उसके अंदर हमने सब्जियां जो हमारे पास कट हुई हुई थी उसको जो है वो बारी बारी डालते जाना है और साथ साथ फ्राई भी करते जाना है। तो सबसे पहले मैंने इसके अंदर ऐड किया है मटर। मटर को फ्राई करने के बाद उसके अंदर ऐड कर रही हूँ गाजर। गाजर और मटर को इसलिए पहले हमने ऐड किया है क्योंकि ये जो सब्जी होती है थोड़ी गलने में टाइम लेती है, तो इस वजह से इसको पहले से ऐड करके इसको अच्छे से भून लिया है। तो उसके बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को इस तरह ऐड करने के बाद भून लेंगे। तो सबसे जो लास्ट पर ऐड होगी वो होगी ये बंद गोभी, क्योंकि बंद गोभी जो है वो बहुत जल्दी गल जाती है, तो इस वजह से उसको सबसे जो है वो लास्ट पर ऐड करेंगे। तो इसी तरह इन सबको अच्छे से पहले भून लेना है। भूनने से क्या हमारे पास जो है वो सब्जियों की बहुत अच्छी सी लुक आ जाती है। तो जैसे ही सब्जी फ्राई होगी तो उसके बाद इसके अंदर ऐड कर देनी है यखनी। तो जैसे ही चिकन को बॉयल आया था तो यखनी को हमने यहाँ पर सेपरेट कर लिया और चिकन के जो पीसेस थे उसको सेपरेट करके उसको बारीक बारीक जो है वो क्रश कर लेना है। जैसे ही चिकन को क्रश करेंगे तो उसके बाद इसके अंदर चिकन को ऐड कर देंगे। तो पहले इसके अंदर यखनी ऐड की है तो उसको बॉयल किया है और उसके बाद चिकन को ऐड कर देना है। तो इसी तरह जैसे ही बॉयल आएगा तो उसके बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे हरी प्याज और जो हरा लहसुन कट हुआ हुआ था, तो लास्ट पे इसको ऐड कर देना है। तो अब बारी है इसके अंदर स्पाइस डालने की। तो सबसे पहले इसके अंदर ऐड करेंगे नमक, उसके बाद ऐड कर देंगे इसके अंदर ब्लैक पेपर। तो उस ब्लैक पेपर ऐड करने के बाद हम इसके अंदर सॉसेस ऐड करेंगे। तो सॉसेस में क्या ऐड करना है, सिरका ऐड करना है। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जितना स्पाइसी लेना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसके अंदर सॉसेस ऐड कर सकते हैं। तो इसी तरह सिरके के बाद सोया सॉस, उसके बाद चिली सॉस इसके अंदर ऐड किया। उसके बाद इसको अच्छे से पकाना है। जैसे ही ये थिक होगा तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लोर। इसको एक पानी में घोलकर इसके अंदर ऐड कर देना है। 3 से 4 चम्मच जो है वो कॉर्नफ्लोर के हमने इसके अंदर ऐड किए हैं। तो इसी तरह साथ-साथ हिलाते जाना है। कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद फिर लास्ट में हम इसके अंदर ऐड करेंगे मज़ेदार सी चीज़ जो है अंडा। तो अंडा जो है उसको हमने पहले से फेंट लेना है एक बर्तन में। तो इसी तरह साथ-साथ हिलाते जाना है। तो इसके अंदर अंडा शामिल करने के बाद इसको हमने 3 मिनट तक पकाना है। तो जैसे ही हमारे 3 मिनट गुजर जाएँगे तो जो हमारा जो सूप है वो अब रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो किस तरह की है, काफ़ी ज़्यादा थिक बनी है। तो ये जो हमारा सूप है मैं इसको बाउल में डालकर सर्व करने लगी हूँ। तो इसके साथ जो है मैं इसके अंदर चिली सॉस ऐड करूँगी। तो ये जो हमारा गरमा-गरम ये रेस्टोरेंट टाइप जो सूप है ये अब रेडी हो चुका है। अब मैं इसको जो है टेस्ट करूँगी। तो आप देख सकते हैं कि कितना मज़े का इसका कलर आया है और इसके अंदर जो चीज़ें ऐड की हैं वो भी आपके सामने नज़र आ रही हैं। इसी तरह ये विंटर स्पेशल गरमा-गरम हॉट एंड सोर सूप जो है वो आप घर में ट्राई कर सकते हैं, सर्दियों को एंजॉय कर सकते हैं। तो इसी तरह अगर आपको मेरी ये वीडियोस पसंद आई है तो मुझे कमेंट करके लाज़मी बताया करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।